जमीन तैयार की जाती है और गन्ने के टुकड़े मिट्टी में लगाए जाते हैं। धीरे धीरे मिट्टी से हरी रोशनी निकलती है जो मजबूत तने में बदल जाती है। धूप, पानी और हवा मिलकर इस शूट को बढ़ाने में मदद करते हैं। समय के साथ गन्ना लंबा, मोटा और मजबूत होता जाता है। इस अवस्था में पौधा अपनी सारी ऊर्जा मिठास बनाने में लगा देता है। जब गन्ना पूरी तरह से तैयार हो जाता है तो किसान इसे काटकर फैक्ट्री या बाजार तक पहुंचाता है। फैक्ट्री में गन्ने को पीसकर जूस निकाला जाता है। जूस को साफ करके गर्मी से गाढ़ा किया जाता है जिससे शक्कर के क्रिस्टल बनते हैं। इस तरह गन्ना शक्कर, गुड़ और ऊर्जा का स्रोत बनता है।